से। तो आज की वीडियो में आपको सिखाऊंगा कि आप किस तरह से इस ब्लूटूथ स्पीकर को रिपेयर कर सकते हैं। अब इसमें जो प्रॉब्लम आ रही है वो भी आगे चल के मैं आपको बताऊंगा। इस प्रॉब्लम को हमने किस तरह से सॉल्व करना है उसका भी मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को अंत तक आगे देखिएगा ताकि आपको हर चीज़ अच्छे से समझ आ जाए। तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जी, तभी सबसे पहले मैं आपको इसकी बीमारी के बारे में बता देता हूँ, मेरा मतलब यानी कि इसके मसले के बारे में बता देता हूँ। तो इसका मसला ये है कि जैसे ही हम इसको ऑन करते हैं तो इस तरह की आवाज़ देता है। तो इसमें इस तरह की आवाज़ आई जाती है लेकिन ये ऑन नहीं होता। तो इसी मसले को हमने अब फिक्स करना है। तो सबसे पहले तो हम इसके फ्यूज़ को ओपन करके इसको खोल लेते हैं, उसके बाद देखते हैं कि इसमें क्या मसला है। जी, तो यहाँ पे हमने इसको खोल लिया। अब इसको खोलने के बाद सबसे पहला जो आपने काम करना है वो जो आपके स्क्रूज़ हैं इनको आपने संभाल लेना है, क्योंकि बाकी कुछ हो ना हो ये सबसे पहले गुम हो जाते हैं। तो इनको हम साइड पर संभाल लेते हैं ताकि इनमें से कोई भी गुम ना हो। उसके बाद आपने इस सबके वायर्स कनेक्शन देखना है कोई भी वायर इसमें टूटी ना हो। सबसे पहले हम बैटरी के वायर्स देख लेंगे, उसके बाद स्पीकर्स के वायर्स, इस तरह हम सारी वायर्स को चेक कर लेंगे कि कोई भी वायर्स इसमें डैमेज ना हो। तो यहाँ पे इसमें कोई भी वायर डैमेज नहीं है। अब आपने क्या करना है कि इसकी बैटरी को निकालना है, इसकी बैटरी के वोल्टेज को आपने चेक करना है। तो बैटरी को निकालने के लिए आपने सिंपली इस वाले प्लग को अनप्लग कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं छोटा सा प्लग हमें दिया हुआ है। तो यहाँ से हम इसको खींचेंगे तो ये बाहर आ जाएगा। तो इस तरह से हमारी जो बैटरी वाला कंपार्टमेंट है वो अलग हो जाएगा। अब इस कंपार्टमेंट में आप देख सकते हैं कि हमें एक और सेल की जगह दी हुई है। वो इसलिए दी है अगर फर्स्ट करें ये सेल हमारा ख़राब है, हमें मार्केट से ये वाला सेल नहीं मिलता, तो उसकी जगह पर हम ये बड़ा वाला सेल लगा सकते हैं जिसका नंबर है 18650। तो यहाँ पर ये रियली फिट हो जाएगा। तो बनाने वाले ने हम पे तरस खा के हमारे लिए आसानी कर दी है। तो सबसे पहले तो हम देखते हैं बैटरी ख़राब भी है या नहीं। तो बैटरी को बाहर निकाल लेते हैं। इसमें ग्लू गन लगी हुई है तो थोड़ा सा एहतियात से हम इसको बाहर निकाल लेंगे। तो ये हमारी बैटरी बाहर आ चुकी है। इसके वोल्टेज देख लेते हैं इसके ऊपर कितने लिखे हुए हैं। तो इसके ऊपर जी कोई वोल्टेज हमें नज़र नहीं आ रहे। ये चाइनीज़ में कुछ लिखा हुआ है जो कि मैं पढ़ नहीं सकता। तो चलें हम मीटर की मदद से इसके वोल्टेज को चेक कर लेते हैं। तो मीटर को यहाँ पे मैं डीसी पे सेट कर देता हूँ, नेगेटिव को नेगेटिव के साथ लगा देते हैं, पॉजिटिव को पॉजिटिव के साथ। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमें 3.8 वोल्टेज मिल रहे हैं, यानी कि ये सेल हमारा ठीक है, ये सेल की प्रॉब्लम नहीं है। ये तो बैटरी हमारी बिल्कुल ठीक है, बैटरी का कोई इशू नहीं है। तो बैटरी को साइड पे कर देते हैं। अब इस किट को और अब स्पीकर को बाहर निकाल के इसको हम चेक करते हैं। तो किट को बाहर निकालने के लिए सिंपली आपने इस छोटे छोटे स्क्रूज को खोल लेना है और यहाँ से इन दोनों स्क्रूज को खोलना है, दोनों चीज़ें हमारी बाहर आ जाएंगी। तो उसको भी हम जल्दी से खोल देते हैं। जिसे आप मैंने सारे कंपोनेंट्स को बाहर निकाल लिया है। सबसे पहले आपने एक स्पीकर की किट को देखना है कि इस पर कोई भी चीज़ जली हुई ना हो या कोई भी हिस्सा इसमें ब्लैक ना हो। तो यहाँ पे फ्रंट साइड कोई ऐसी चीज़ हमें नज़र नहीं आ रही और बैक साइड पर भी तकरीबन ठीक है। एक चीज़ मैंने नोटिस किया वो ये है कि इसमें काफ़ी ज़्यादा ड्राई सोल्डिंग हुई है। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे प्रॉपर सोल्डिंग नहीं हुई। इसके बाद इस बटन पर भी प्रॉपर सोल्डिंग नहीं हुई। तो सबसे पहले तो हम इसकी प्रॉपर सोल्डिंग करते हैं और उसके बाद देखते हैं। यहाँ पे सोल्डिंग हमने कर दी है। अब हम बटन को ऑन करके देखते हैं कि क्या अब हमारा स्पीकर चलता है या अभी भी इसमें कोई प्रॉब्लम है। तो यहाँ से बटन को ऑन कर देते हैं। एलईडी ऑन हो चुकी है लेकिन स्पीकर अभी भी वही प्रॉब्लम कर रहा है, स्पीकर से अभी भी आवाज़ नहीं आ रही। तो यहाँ से बटन को ऑफ कर देते हैं। अब आपने एक चीज़ रह गई जो इसमें चेक करनी है, वो है इसका बटन। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके टोटल 3 पॉइंट हैं, ये पॉइंट 1, 2 और ये 3। जैसे ही हम बटन को इस तरफ करते हैं तो ये दोनों पॉइंट इस पॉइंट के साथ शॉर्ट हो जाते हैं और हमारा जो एलईडी है वो ऑन हो जाती है। तो अब हमने क्या करना है, बटन को ऑफ रहने देना है। किसी स्क्रू ड्राइवर किसी भी जंपर की मदद से इन दोनों पॉइंट्स को आप उसमें शॉर्ट करना है। तो मैं इसको शॉर्ट करता हूँ। The Bluetooth device is ready to pair. तब आप देख सकते हैं कि जो हमारा स्पीकर है वो ऑन हो चुका है, यानी कि इसका बटन ख़राब है। अब हम इस बटन को रिप्लेस करेंगे और अपने स्पीकर को फाइनल चेक करेंगे। बटन को रिप्लेस करने से पहले आपने बैटरी को बाहर निकाल लेना है ताकि किसी भी किस्म का शॉर्ट सर्किट हमारी किट में ना हो। अब हम इस बटन को डिसोल्डर करेंगे, उसकी जगह पर नया बटन सोल्ड कर देंगे। ये तो यहाँ से मैंने पुराने बटन को डिसोल्डर कर दिया है और यहाँ से हमारी एक स्पीकर की वायर भी उतर गई है, तो उसको भी बाद में हमें लगाना पड़ जाएगा। तो यहाँ पे भी ये नया बटन आ गया। अब यहाँ पे इसको सोल्डर कर देंगे। तो सिंपली इस तरह से हम इसके ऊपर अपने नए स्विच को यहाँ पे रखेंगे और बैक साइड से इसकी अच्छी तरह से प्रॉपर सोल्डिंग कर देंगे। ये तो नए स्विच की यहाँ पे अच्छी तरह से फिटिंग हो चुकी है। अब हम आराम से इसके ऊपर सोल्डिंग कर लेंगे। ये तो हमारा नया बटन भी यहाँ पे सोल्डर हो चुका है। अब बैटरी को कनेक्ट करते हैं और अपने स्पीकर को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ से ये बैटरी कनेक्ट कर ली, इसको प्लग कर लिया। अब बटन को हम ऑन करते हैं।
बटन को ऑन करते हैं तो लाइट ऑन हो गई है The और जो Bluetooth स्पीकर है device is ready to pair. वो भी ऑन हो गया। यानी कि जो हमारी मेन प्रॉब्लम थी वो हमारे बटन की थी, बटन को हमने रिप्लेस कर दिया तो हमारा स्पीकर जो है वो भी ठीक हो गया। तो अब इसको बॉडी में दोबारा से पैक करते हैं और उसको फाइनल टेस्ट करते हैं। स्पीकर द्वारा से मैंने पैक कर दिया। अब इसको हम फाइनल टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ से इसको ऑन करते हैं तो लाइट ऑन हो गई है इसकी, और साथ ही इसका जो The स्पीकर है, Bluetooth device is ready to pair. लाइट का इसका जो स्पीकर है वो भी ऑन हो गया। यानी कि जो हमारी प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो गई है। जो तो इस तरह आप भी अपने ड्राइंग स्पीकर को ठीक कर सकते हैं। इसमें तकरीबन हमने 4 चीज़ें चेक की थी। पहली चीज़ें हमने वॉइस कनेक्शन चेक किया थी कि वॉइस लाइन टूटी थी। दूसरे नंबर पे हमने आईसी को चेक किया था। तीसरे नंबर पे हमने ड्राइव होल्डिंग को चेक कर लिया। और आखिर में हमने बटन को चेक कर लिया। लेकिन 4 में से कोई एक चीज़ ख़राब होगी, इसलिए आपका जो स्पीकर है वो चल नहीं रहा होगा, जबकि चार्जिंग भी हो रही होगी और जो लाइट है वो भी ऑन होगी। तो इन 4 में से कोई एक चीज़ आपकी ख़राब होगी, मैंने आपको बता दिया किस तरह से आपने ठीक करना है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। मिलता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।